ये देखो बच्चों, फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट को हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। ये पैलेट और भारी डिब्बे ऊपर नीचे करने में काम आती है। ये देखो बच्चों, बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। ये ढलान बनाकर जमीन को बराबर करने में मदद करता है। ये देखो बच्चों, ट्रेंच कटर। ट्रेंच कटर को हिंदी में खाई काटने की मशीन कहते हैं। ये पाइप डालने के लिए सीधी खाई बनाती है। ये देखो बच्चों, डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। ये पीछे झुककर सारा मलबा गिरा देता है। ये देखो बच्चों, क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। ये स्टील और बीम को ऊपर रखती है। ये देखो बच्चों, कॉम्पैक्टर। कॉम्पैक्टर को हिंदी में कंपैक्टर कहते हैं। ये जमीन को दबाकर बैठने से रोकता है। ये देखो बच्चों, ड्रैग लाइन एक्सकवेटर। ड्रैग लाइन एक्सकवेटर को हिंदी में ड्रैग लाइन मशीन कहते हैं। ये बहुत दूर तक बाल्टी फेंककर मिट्टी निकालती है। ये देखो बच्चों, बैकहो लोडर। बैकहो लोडर को हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं। ये पीछे से खुदाई और आगे से लोडिंग करता है। ये देखो बच्चों, एस्फॉल्ट प्लांट। एस्फॉल्ट प्लांट को हिंदी में डामर प्लांट कहते हैं। ये गरम डामर को मिलाकर तैयार करता है। ये देखो बच्चों, स्किड स्टीयर लोडर। स्किड स्टीयर लोडर को हिंदी में स्किड स्टीयर कहते हैं। ये अपनी जगह पर घूम सकता है। ये देखो बच्चों, व्हील लोडर। व्हील लोडर को हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं। ये ढेर से सामग्री उठाकर ले जाता है। ये देखो बच्चों, रॉक ब्रेकर। रॉक ब्रेकर को हिंदी में रॉक ब्रेकर कहते हैं। ये हथौड़े से चट्टानें तोड़ता है। ये देखो बच्चों, पेवर मशीन। पेवर मशीन को हिंदी में पेवर मशीन कहते हैं। ये गरम डामर को फैलाकर बिछाती है। ये देखो बच्चों, एक्सकवेटर। एक्सकावेटर को हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। ये अपनी लंबी बांह से गड्ढा बनाती है। ये देखो बच्चों, बोरिंग मशीन। बोरिंग मशीन को हिंदी में बोरिंग मशीन कहते हैं। ये पानी और केबल के लिए सुराख बनाती है। ये देखो बच्चों, ग्रेडर। ग्रेडर को हिंदी में ग्रेडर कहते हैं। ये ढलान को सही एंगल पर बनाता है। ये देखो बच्चों, रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। ये डामर को दबाकर चिकना करता है। ये देखो बच्चों, मोबाइल क्रेन। मोबाइल क्रेन को हिंदी में मोबाइल क्रेन कहते हैं। ये पहियों पर चलकर साइट बदल सकती है। ये देखो बच्चों, सीमेंट टैंकर। सीमेंट टैंकर को हिंदी में सीमेंट टैंकर कहते हैं। ये सीमेंट को घुमाते हुए जमने से बचाता है। ये देखो बच्चों, कंक्रीट मिक्सर। कंक्रीट मिक्सर को हिंदी में कंक्रीट मिक्सर कहते हैं। यह लगातार घूमकर मिश्रण तैयार करता है। बच्चों, आज आपने 20 निर्माण में काम आने वाले वाहनों को पहचाना। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे।